Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more but tells a lot of stories about her youth. Drinks. According to Google Baba, 1 to 3 bananas per day is considered a moderate intake for most healthy people. कि Google के हिसाब से अगर आप 1 से 3 केले एक दिन में खाते हो तो वो आपकी हेल्थ के लिए बहुत इनफ है और आप भी उन सेहतमंद लोगों में शुमार हो सकते हो जो सेहतमंद हैं केले खाकर। वाह, तो अच्छी चीज़ें खाया करो एंड और दूसरे भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। व्हाट्सअप गाइस, इट्स योर बॉय सैयद अकदर ज़ेरी, वेलकम टू माय अनदर ब्लॉग। गाइस, आज के ब्लॉग में पॉसिबिलिटी हो सकती है कि एक थोड़ा बहुत टैक्स से रिलेटेड बात हो जाए। क्योंकि एक फ्रिज लेना था एंड बहुत टाइम से डिले हो रहा था और मुझे नहीं लेना था, थोड़ा है ना पीछे अम्मा की तरफ से ज़बरदस्ती। तो आज मैंने सोचा कि यार जाओ और जाके आज फाइनल करके आते ही हैं, क्योंकि कौन सा फ्रिज पसंद आ रहा नहीं आ रहा। तो मेरा एक फ्रेंड है मॉल के अंदर एंड मैंने अभी उसे कॉल करा, उससे बात करी। सो उसने कहा कि हाँ भाई आ जाओ, मैं बता देता हूँ बहुत अच्छे फ्रिज हैं। तो बिना टाइम वेस्ट करे ना अपन डायरेक्ट मॉल ही चलते हैं, क्योंकि मुझे साथ में रमीश को और मारूफ को दोनों को लेना है एंड वो दोनों बड़े आलसी हैं। मुझे मालूम है कि टाइम मेरा ख़राब करेंगे, तो अपन फ़ौरन में चलते हैं और रिसीव करते हैं। देन हेलो गाइस, हमारे साकिब भाई कुछ ब्लॉग पहले आपने इन्हें देख लिया होगा, ब्लॉग करना तो इन्होंने मुझे फ्रिज सजेस्ट करा एंड वो फ्रिज लिटरली बहुत अच्छा है। मारूफ बेटा तुम खेल रहा हो बैठो सर, साकिब कुछ फीचर्स बताओ किसके आगे। ये फैमिली ऐप मॉडल है, स्मार्ट रहेगा ये। ओके, ये स्मार्ट मैनेजमेंट है, आपका फैमिली मैनेजमेंट के साथ में दिया हुआ है वाला फ्रिज। ठीक है, जैसे कि आप देखोगे इसके अंदर अभी इंटरनेट वेब ब्राउजिंग कर ही रहे हैं इसके अंदर, तो ये आपका एक इंटरनेट वेब ब्राउजिंग भी है इसके अंदर। ओके, और यूट्यूब वगैरह पे अगर आपको कोई वीडियो देखना है तो आप वो भी देख सकते हैं। आपने देखा है फूड मैनेजमेंट के साथ में दिया हुआ है आपको, तो यहाँ पर आपको इनसाइड फ्रिज मिल जाता है। जैसे अपन अपने उसको फ्लूट करते हैं, इसको स्वाइप करेंगे तो आपको यहाँ फ्रिज मैनेजमेंट मिल जाएगा। आपको फ्रिज के अंदर क्या क्या आइटम रखूँगा आप यहीं से ओपन भी देख सकते हैं। ओके, बेसिकली इसके अंदर कैमरे लगेंगे। ओके, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ अनबिल्ट कैमरे हैं, 3 कैमराज इसके अंदर वर्क करते हैं। क्योंकि आपके अंदर फ्रिज का जो भी आपका मटेरियल है, आप इसमें फूड आइटम्स हैं सब देख सकते हो। तो इसे मोबाइल से एक्सेस कर सकते हैं? ये मोबाइल से भी एक्सेस हो जाएगा। आपको सैमसंग का फैमिली ऐप एप्लीकेशन आता है। अच्छा, जैसे कि आप देखोगे तो उसके अंदर फैमिली ऐप मैनेजमेंट के अंदर आपको पूरा एप्लीकेशन मिल जाता है। जैसे मेरे फ़ोन में दिया हुआ है फैमिली ऐप, तो इसमें भी आप कहीं भी हो, अगर आप घर पे नहीं भी हो तो आपको ये व्यू इनसाइड दिखा देगा आपके फ्रिज के अंदर आपको क्या आइटम्स आपको देखना है। ओके, कितनी क्वांटिटी में है, क्या लाइव है इनका, ये भी दिख जाता है इसके अंदर एग्जैक्टली कि आपको कितना लाइव दिया हुआ है फ्रूट्स का, कितना लाइव है, क्या आपने बैग रखा हुआ है, सब चीज़ इसमें मिल जाएंगी आपको। ओके, ओके। प्लस इसके अंदर एक चीज़ और भी है, फूड लिस्ट। जैसे अगर आपको फूड लिस्ट अगर आपको ओपन करनी है तो वो भी बना सकते हो अपने घर के अंदर के लिए। अच्छा, कुछ भी आपको चाहिए, चीज़ एप्पल वगैरह, एग्स हैं, आइसक्रीम है, या आप एटलीस्ट अपना फूड लिस्ट बना सकते हो उसके अंदर। ओके, ओके। ये काफ़ी स्मार्ट है, आपको इजी भी रहता है। इसमें आप मेमोस वगैरह, कैलेंडर वगैरह सब शूट कर सकते हो। देखा बाबा, अब यही लेंगे अपन, तो यही लेकर जाएंगे। वैसे फाइनल करो, फाइनल की स्क्रीन निकलवा कर दो अम्मा से, अपन से बात करके मशवरा करके, और ये फ्रिज पक्का और भाई डन। फ्रिज फाइनल हो गया, जो फ्रिज चाहिए थी एंड अब अम्मा को बताना इतनी की आ रही है, जो भी है एक्सपाइटेड। अभी अम्मी से बात करेंगे बाद में, लेकिन बहुत ज़्यादा भूख लग रही है तो पहले कुछ खा लेते हैं और खाने के बाद फिर बात करेंगे। अभी हम फूड जोन में आए थे, मारूफ भाई को बहुत सारा डोसा खाने का दिल चाह रहा था एंड रमीश भाई की तबीयत खराब ही, कहने का भाई मेरे कहीं फूड कौन खिलवा दूँ, तो हमने सब भाई उनकी तबीयत खराब है, उनकी तरफ से, हाँ इनकी तबीयत ख़राब है। और मैंने तो बर्गर किंग का ऑर्डर दिया, तो अभी मेरा ऑर्डर आ रहा है एंड ये मारूफ भाई का डोसा रहा, मसाला पेपर डोसा। टेस्ट करो तो डोसा कैसा करेंगे। स्वागत है। ये हमारे बर्गर किंग से बर्गर आ गए एंड ये फ्रेंच फ्राइज, वो पेप्सी। रमीश भाई की तबीयत खराब है तो अपन क्या थोड़ा डाइट ज़्यादा लेना पड़ेगी, अब थोड़ा जल्दी बॉडी बनाना। मसाला डोसा तो मारूफ भाई भी आ रहा है, खाना खाकर आए थे तो मसाला डोसा भी अपन खाने वाले पूरा ये बर्गर फ्रेंच फ्राइज। Small lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be.
बहुत अच्छे से खा लिया है, पेट बहुत ज़्यादा भर गया है, इतना ज़्यादा खा लिया कि अब चलते भी नहीं बन रहा। और ये मारूफ और रमीज़ ने ना बिल्कुल हल्का हल्का सा चका है, इन दोनों का भी मुझको ही खाना पड़ा। और बहुत अच्छा टेस्ट था, मसाले डोसे का भी ठीक ठाक था और बर्गर किंग का भी अच्छा था। लेकिन इस बार बर्गर किंग में ऐसा लगा था कि थोड़ा पुराना मटेरियल उन्होंने दिया। आई डोंट तो भैया देखो, बर्गर किंग वाले सर्विस तो बहुत ज़रूरी है और खाने पीने में तो स्पेशली। और वैसे भी बर्गर किंग के ऊपर तो इतने नेगेटिव रिव्यू बनाया ब्लॉगर्स ने, तो कहीं ना कहीं महसूस होता है कि हाँ, बर्गर किंग वाले हरकत ज़रूर करते हैं। मैं इन दोनों से बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। जहाँ पर भी लोगों को फ़ोटो क्लिक करने की जगह मिलती है ना, फ़ोटो क्लिक करनी बढ़िया, और मुझे करना पड़ता है क्लिक ये दोनों पोस्ट। हेलो जी, अभी मैं घर आ गया हूँ। आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया मेरे इतने सारे बतौले सुनने के लिए। एंड खुशखबरी ये है कि आपके भाई ने फ्रीज फाइनल कर लिया है एंड इंशाल्लाह अपन उसे बहुत जल्दी लेकर आएंगे और आप लोग को उसका पूरा एक प्रॉपर ब्लॉग बना के दिखाएंगे। एंड सेकंड बात ये है कि आप लोग ने जो ब्लॉग में फ्रीज देखा है वो फ्रिज अपन नहीं ले रहा है, क्योंकि 3,20,000 रुपये एक फ्रिज पे खर्चा करना वर्थ नहीं है। दूसरी चीज़ कि अभी अपन अफोर्ड भी नहीं कर सकते 3,20,000 रुपये फ्रिज पे, बट वन डे इंशाल्लाह आई विल। तो ज़िंदगी में कोई और अच्छी चीज़ आएगी तो बिल्कुल लेंगे। तो मुझे लेकिन हंसी आ रही है सच्ची में यार। खैर गाइस, एनीवे अगर आप लोगों ने वीडियो यहाँ तक देख लिया तो प्लीज़ वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।